ये मैं ले लूँगी एक प्लेट में मैदा आधी कटोरी, और इसमें स्वाद अनुसार थोड़ा-सा नमक डाल देंगे, लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, कस्तूरी मेथी इसको क्रश करके डाल दिया, और 1 चुटकी डाल देंगे इसमें सोडा, और 2 से 4 चम्मच डाल देंगे रिफाइंड, और इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा-सा पानी ऐड करके इसे गूँथ लेंगे, और इसकी एक लोई ले लेंगे और इसे बेल लेंगे पूड़ी के आकार का। इसे थोड़ा पतला ही बेलना है, ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, और इसमें कट लगा लेंगे जैसे मैं लगा रही हूँ, पतले-पतले, और इसे फ़ोल्ड करेंगे उल्टी साइड से, जैसे इस तरह से मैंने किया है। ये थोड़ा डिज़ाइनदार हो गया, और इसे फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। 2 से 4 मिनट में ये फ्राई हो जाएगा, और इसे प्लेट में निकाल लेंगे, और इसे स्टोर करके रख सकते हैं आप काफ़ी दिन के लिए, ज़्यादा से आप बना सकते हैं, स्नैक में ले सकते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब